अभी हम आए हुए भीखा पंचायत वार्ड नंबर 6 में और कुछ मामला है बाल्टी को लेके और देखते हैं मामला क्या है, जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले आपको प्रतिनिधि से बात करते हैं, मामला क्या है। बहुत भीड़ लगी हुई है और आप भीड़ को देख पा रहे होंगे, ऐसा भीड़ और बाल्टी को लेते हुए भीड़ देख रहे हैं। बहुत महिलाएं लोग जमे हैं और बाल्टी के खिलाफ और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर मामला क्या है और मामले का सच्चाई हम लेते हैं और ऐसे शख्सियत से आपको मिलाने जा रहे हैं जो कि आप देखेंगे खबर क्या है। सबसे पहले आप अपना परिचय देंगे। मोहम्मद सिफ्तेन रजा, पंचायत भीखा पंचायत समिति प्रतिनिधि। सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो स्वच्छता के लिए बाल्टीन लाया गया है, स्वच्छता के लिए ये बाल्टीन लाया गया है। अगर ये बाल्टीन को दबाइए तो देखिए दम नहीं है। स्वच्छता का मतलब हुआ कि डिस्टिबिन बाल्टीन होना चाहिए, पैर से दबाइए तो ढक्कन उठे और उसमें रखे तो वो स्वच्छता हुआ। अगर ढक्कन खोल करके उसमें दिया जाए, गंदगी जो है रखा जाए, कूड़ा कचरा, उससे फिर गैस निकल जाएगा तो फिर तो वो स्वच्छता रहा। कि मैं कहना चाहता हूँ अगर जनता मुखिया हो, समिति हो या सरपंच हो या वार्ड मेंबर हो, किसी को भी चुनती है वो एक भरोसे के नाते चुनती है। क्योंकि देखिए अगर हम ही गलत करेंगे तो जनता किस पर विश्वास करेगी। जनता तो बेचारा लाचार है, उसको वितरण नहीं करना चाहिए और उसको आगे जानकारी देना चाहिए। अच्छा बाल्टीन लाना चाहिए, डिस्टिबिन बाल्टीन का एस्टीमेट और डिस्टिबिन बाल्टीन हर घर में दिया जाएगा, वो बाल्टीन होना चाहिए। ये बाल्टीन का हम लोग सब मिलकर विरोध करते हैं। हम लोग डीएम को भी आवेदन दिए हैं कल और डीएम आदेश भी दिया है कि जांच टीम का किया गया है और जांच टीम बहुत जल्द है। अच्छा न्याय का भरोसा हम लोगों को दिया है तो हम लोग आए हैं। तो जनता में भी बहुत आक्रोश है, इसीलिए जनता कोई बाल्टी लेना नहीं चाह रहा, लेकिन कुछ बिचौलियों द्वारा मनमानी करके फुसला करके, जैसे 7 नंबर वार्ड हो गया, 8 नंबर वार्ड है, 9 है, 10 है, 11 है, 12 है और 5 है, 4 है, उसमें बंटवा दिया गया है। लेकिन जनता में पूरा आक्रोश है, इसलिए हम लोग इसका खंडन करते हैं कि ये बाल्टीन नहीं चाहिए। हम लोग को डिस्टिबिन बाल्टीन चाहिए जिसमें कचरा रखा जाता है। इसमें कोई मजबूत नहीं है, यहाँ देख लीजिए, ये बाल्टीन स्वच्छता के लिए नहीं है। क्या आप लोगों को ये बाल्टी चाहिए? आप लोगों को ये बाल्टी नहीं चाहिए? आप लोग किस लिए भीड़ लगाए हैं, थोड़ा बताएंगे? ये बाल्टीन हम लोग नहीं लेंगे, इसलिए कि बाल्टीन जब सरकार का जो अनुदान आया है कि एक बाल्टीन 220 रुपया में आएगा। जो बढ़िया बाल्टीन आप लोगों को मिलेगा आप लोग लीजिएगा। अगर बाल्टीन खराब देता तो नहीं लेना। जैसे कलेक्टर साहब का भी वही कहना है, बाल्टीन ये बाल्टीन नहीं लेना है, बाल्टीन आप लोगों को बढ़िया मिलेगा। और हमने टीम गठन कर दिए, वो जा रही है, जांच करेगा, सारा बाल्टीन आप लोगों को बढ़िया मिलेगा। साबिर खान नाम है। क्या ये बाल्टी को लेके क्या मामला है जो आप लोग रोड पे उतरे हुए हैं? बाल्टी बिल्कुल काम का नहीं है, जिसका वजह से बाल्टी सब विरोध हो रहा है। हम लोग लेना नहीं चाह रहे हैं बाल्टी। देख लीजिए इसमें कैसे कचरा रहेगा या कुछ रहेगा, इसमें कुछ भी नहीं है, कोई जान ही नहीं, कोई जान ही नहीं है इसमें। क्या चाचा इसके बारे में क्या कहेंगे आप? हम इस पंचायत के वार्ड सदस्य हैं। क्या मतलब क्या है मामला आपका वार्ड में? सारा घटिया किस्म का माल खरीदा गया है। क्या आपको लग रहा है ये लोग जो फोड़ रहे हैं, मतलब फूटा हुआ, तो पहले बता रहा है कि फूटा हुआ बाल्टी सब है? हाँ, फुटा हुआ सारा रद्दी है। क्या आप उतारते समय भी देखे थे? हाँ, सारा को उतारते हुए समय देखे थे, सारा फटा हुआ था, पूरा डैमेज था, इसलिए ये रोड पे मतलब उतरे हैं आज। हाँ, रोड पे उतरे हैं, लेने से सब इनकार कर रहा है, खुद नहीं लेना चाहता। हम दिखाने का प्रयास करते हैं, कुछ महिलाओं से हम बात करते हैं। क्या आपको मतलब पंचायत में आया 3 ठो बाल्टी बड़का कचरा फेंकने के लिए काहे मानी 100 वार्ड में से बाल्टी दिया है। वोट लेने में सब कुछ जितने में आगू बढ़ता है, अभी छोटा बाल्टी क्या भेजा? कहीं हमको पता चला बाल्टी लेकर जाइए आप लोग, कहीं पता चला बाल्टी बढ़िया है, इतनी नहीं है, ढील पुष्पा नहीं है। क्या आप लोगों को क्या लग रहा है बाल्टी कैसा है? नहीं है बाल्टी तो बड़ा बाल्टी है, ये तो 40 रुपये। थोड़ा उठाइएगा, उठा के दिखाइएगा। पंचायत का सरपंच परजेंट रजाबुल खान हूँ। मेरा ये कहना है कि जो भी बाल्टीन जो कचरा के लिए
वो गीला कचरा के लिए या सूखा कचरा के लिए बांटा गया है या ख़रीदा गया है, बहुत ही कमज़ोर है वो। इसमें जो है जिसके माध्यम से भी टेंडर हुआ है या जिसके माध्यम से भी ख़रीदारी हुआ है, मैं ये उनसे गुजारिश करूंगा कि इसमें सुधार करे और ये बाल्टीन को चेंज करके जो बाल्टीन बढ़िया वाला जो एस्टीमेट में है, एस्टीमेट के अनुसार इसका बाल्टीन का सुधार करें। क्या कहीं ना कहीं आपको लग रहा है कि बंदर बांट हो रहा है, पब्लिक को गुमराह किया जा रहा है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? इसमें तो हमको लग रहा है कि जो भी टेंडर इनका लिया है या जिसके माध्यम से भी खरीदा गया है, तो जो बाल्टीन ग्रामीण क्षेत्र में या वार्ड में या हर व्यक्ति को मिलना चाहिए वो नहीं है। इसमें बाल्टीन सुनने को मिला है कि बड़ा साइज का जो है 20 लीटर का बाल्टीन जो है 10 या 20 लीटर का बाल्टीन जो है देना है, जो पैर से खुलता है, और ये हाथ से ढक्कन जो लगाएगा और हाथ से ही उसको बंद करेगा, तो वो साक्षरता कहाँ से रह गया। और हाँ, कमज़ोर है कि बाल्टीन मान लिया कि कुछ ज़्यादा दिन अगर उसमें 5 किलो या 10 किलो कचरा अगर रख करके उठाया जाए तो इतना उसमें कैपेसिटी नहीं है कि वो बर्दाश्त कर ले, ऑटोमेटिक वो टूटेगा। क्योंकि ये लोकल तबके का बाल्टीन है, इसके लिए ओरिजिनल चीज़ अगर दिया जाए तो बेहतर रहेगा। आप क्या मांग करना चाहेंगे जिला पदाधिकारी से? जिला पदाधिकारी से मैं ये मांग करना चाहूँगा, अगर कहीं से भी इस मामले में बंदर बांट हुई है तो उसको सुधार करने की कोशिश करें। हम जो है पूरा प्रतिनिधि और ग्रामीण जो है उनका सदा आभारी बना रहूँगा। इसी के साथ मैं अपना वाणी विराम करता हूँ। क्या नाम है आपका? मेरा नाम शंभू कुमार हुआ, 12 नंबर वार्ड सदस्य के पति हैं। ठीक है, हमने कल डीएम साहब को जो है आवेदन दिया है, उसने पूरी तरह से बाल्टी भी दिखाया, वो टीम गठित करके जांच के लिए जो है उसको भेजेंगे। और हम आभार मानते हैं डीएम साहब को, जो अच्छी बात कहे कि ये बाल्टी जो है मात्र 30 रुपया का बाल्टी है। उन्होंने बताई कि ये बाल्टी का रेट 220 रुपया है, आप लोग को ये बाल्टी नहीं लेना है। हम लोग को क्लियर कट बताएं। उनके बाद डीडीसी साहब को फ़ोन करके उनको बोले हैं वो कि जांच टीम गठित करके उसको जांच किया जाए। ये अच्छी क्वालिटी का बाल्टी होना चाहिए, पीवीसी। लेकिन ये बाल्टी जो है एक बार दबा दिया जाए तो चूर हो जाता है। क्या अभी आपका भीखा पंचायत वार्ड नंबर 6 में हम आए हुए थे, देखे कि पूरा रोड जाम किए हुए लेडीज़ लोग थी और बाल्टी को पूरा दबाया जा रहा था, लेडीज़ लोग दबा रही थी और बाल्टी फट जा रहा था, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? ये निम्न गुणवत्ता का बाल्टी है तो वो टूटेगा ही ना। अच्छी क्वालिटी का बाल्टी दीजिएगा तो, या पीवीसी जो उसका पोर्टल में जो दिया हुआ है वो बाल्टी खरीदा जाता तो आज वैसी स्थिति नहीं होती। स्वागत है।